तो दोस्तों, आपका हमारे चैनल टेक्निकल सिम में हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको यह बताएंगे कि आप अपने सैमसंग कीपैड मोबाइल में रिंगटोन कैसे लगा सकते हैं। हाँ दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं बहुत लोग सैमसंग कीपैड मोबाइल खरीदते हैं लेकिन उन्हें रिंगटोन लगाने नहीं आता है। तो हम आज आपको यही बताएंगे कि आप सैमसंग कीपैड में रिंगटोन कैसे लगाते हैं। तो सबसे पहले आप इस बटन को क्लिक कीजिए, ये ऊपर वाली। तो देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे 5 डायल है तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिए। तो दोस्तों, आपको सिंपल से सेटिंग पर आ जाना है। तो दोस्तों, सेटिंग पे आने के बाद आपको प्रोफाइल पे आना है। प्रोफाइल पे आने के बाद आप बीच वाली बटन क्लिक कीजिए। देखिए दोस्तों, यहाँ पे लिखा है नॉर्मल, साइलेंट, ड्राइविंग, मीटिंग, आउटडोर, ऑफलाइन। तो दोस्तों, आपको यहाँ पे इस बटन को टिपना है। इस बटन को क्लिक करने के बाद आपको देखो, टिप क्लिक करने के बाद तो दोस्तों देख सकते हैं आप यहाँ पे लिखा है सेव और एडिट। तो आपको सिंपल से एडिट पे आके क्लिक कर देना है। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है कॉल, अलर्ट टाइप्स, कॉल, रिंगटोन। तो दोस्तों, आपको आपको सिंपल सा कॉल अलर्ट टाइप पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे मेलेडी, वाइब्रेशन आप देख सकते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, देखो दोस्तों, तो आप यहाँ पे सिंपल से सेव बटन को टिप क्लिक कर दीजिए तो आपका रिंगटोन सिलेक्ट हो जाता है। तो दोस्तों, आशा करते हैं आप इससे कुछ सीखे होंगे और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए।